देखो भाई, स्पेस में तो बहुत अजीब अजीब चीजें होती हैं, मानो या ना मानो। नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे उन खौफनाक चीजों की जो एस्ट्रोनॉट्स ने स्पेस में देखी और सुनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, साल 2003 में जब चाइना के पहले एस्ट्रोनॉट यांग लिव स्पेस में गए तो उन्होंने क्या सुना? अपने स्पेसशिप के बाहर से खटखट की आवाजें, वो भी ऐसी जैसे कोई लोहे की बाल्टी को हथौड़े से पीट रहा हो। पर यार, स्पेस में तो आवाज नहीं चलती ना, तो फिर ये खौफनाक आवाजें कहां से आईं? अब नंबर 2 जी, जब नील आर्मस्ट्रांग चांद पर उतरने वाले थे तो अचानक नासा से उनका कनेक्शन 2 मिनट के लिए गायब हो गया। और जब वापस आया तो नील ने क्या कहा? वो क्रेटर के किनारे पर खड़े हैं और हमें देख रहे हैं। पर भाई, वो कौन थे? क्या वाकई नील ने एलियंस देखे थे? तो सोचो दोस्तों, क्या चल रहा है वहां ऊपर? कमेंट में अपने विचार जरूर बताना। और हाँ, ऐसे ही मजेदार वीडियो के लिए